अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप? सब ठीक हैं? मैं हूं असद बुखारी एंड वेलकम टू द हेल्थ एंड डाइट क्लिनिक। बड़ा लंबा अरसा हुआ है हमारी एक दूसरे के साथ रब्ता नहीं हो सका, मुलाकात नहीं हो सकी वीडियोस के ज़रिए। बस इस तरह समझें कि कुछ मसाइल ही ऐसे थे कोविड की वजह से। जो है आपको पता है कि मैं एज ए न्यूट्रिशनिस्ट हेल्थ डिपार्टमेंट में काम करता हूँ, तो इस वजह से कुछ मसरूफियात की वजह से जो है हमारा एक दूसरे के साथ रब्ता मुनक़ता रहा। इंशाअल्लाह कोशिश भरपूर है कि आइंदा हमारा एक दूसरे के साथ ज़रूर रब्ता रहेगा वीडियोस के ज़रिए। आप हमारे जो व्यूअर्स हैं, आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया। आप हमारी वीडियोस को देखते हैं, हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब किया है, तो इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आइंदा एक कंटिन्यूसली आप लोगों के साथ जो है हमारा रब्ता रहेगा। आज आपको एक बार फिर हेल्थ एंड डाइट क्लिनिक में वेलकम करता हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं कि ये जो आजकल खुश्क सर्दी की वजह से जो है वो खांसी, ज़ुकाम, नज़ला, इस तरह का जो है वो सिचुएशन बनी हुई है। बच्चे हों या बड़े हों, उन्हें कफ़ का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है, चेस्ट इन्फेक्शन हो रहा है। तो आप सब दोस्तों के लिए जो है वो एक होममेड रेमेडी है कफ़ के लिए। तो आपने क्या करना है, आपने जो है वो देसी शहद लेना है, ठीक है। तो शहद की एक छोटी सी डब्बी जो है वो आप लोगों ने ले लेनी है। उसमें आपने जो अदरक को आप मसलेंगे तो उसमें से जो अदरक का पानी निकलता है, ठीक है, तो वो तकरीबन इतनी क्वांटिटी में शहद हो और 1 चम्मच उसमें अदरक का पानी वो डाल के मिक्स करके जो है वो आप अपने पास रख लीजिए, ठीक है। तो यही जो रेमेडी है, आप अपने बच्चों को जो बड़े हैं उन्हें चेस्ट इन्फेक्शन है तो आप उसे ये शहद जो है वो रात को सोते हुए 1 चम्मच दे दें। इंशाअल्लाह ये आपको जो है वो भरपूर फ़ायदा देगा, आपको फ़ाका देगा खांसी ज़ुकाम की कैफियत में, और आपके ज़ुकाम के मसाइल जो है, खांसी के मसाइल, चेस्ट इन्फेक्शन के, वो इस रेमेडी की वजह से जो है वो हल हो जाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो भी पसंद आई होगी। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आपको कंटिन्यूसली हमारी वीडियोस जो है वो मौसूल हो सके। बेल आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि आपको हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। बहुत शुक्रिया।